दोस्तों मैं आपको आज दिखाता हूँ एक यूनिक चीज़। देखिए ये बिल्ली शिकार कैसे पकड़ी है अपना। एक चूहा पकड़ी है, चूहे का बच्चा मुंह में कैसे दबाई है। देखिए देखिए शिकार कैसे पकड़ी है। बिल्ली देखिए बिल्ली और चूहे का शिकार। देखिए बिल्ली शिकार कैसे करती है चूहे का।